नमस्कार दोस्तों, मैं दिलशाद खान एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं रेलवे हाइट्स में। और दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि जो भी लोग आरआरबी एनटीपीसी के 7th फेज का जो एग्ज़ाम देने वाले हैं उनको तकरीबन 5 से 6 दिन बचे हुए हैं, तो उन लोगों को क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर अपनी एनटीपीसी की वाली पोस्ट में सीबीटी 1 में ला सकें और सीबीटी 2 के लिए क्वालिफाई हो सके। तो दोस्तों मैं करूँगा टोटल 10 पॉइंट्स पर बात, और अगर आपने 10 पॉइंट्स को अच्छे से देखा तो आई होप आपको कुछ ना कुछ इन चीज़ों से आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों आता हूँ मैं पहली बात पर कि आप ये मत सोचिए कि आप सिर्फ 35,000 पोस्ट पर आप मुकाबला कर रहे हैं, क्योंकि सीबीटी 1 में जितनी पोस्ट हैं उसका 20 मल्टीपल में यानी कि 20 गुना लोगों को पास किया जाएगा। तो तकरीबन 35,000 पोस्ट हैं, तो 35,000 को अगर हम 20 से मल्टीप्लाई करते हैं तो होती है 7 लाख पोस्ट, यानी कि सीबीटी 1 में 7 लाख लोगों को पास किया जाएगा। तो पहली बात तो ये है कि आप अपने दिमाग में बैठा के रखिए ताकि आपका थोड़ा मोटिवेशन बना रहे। तो दोस्तों मेरा दूसरा पॉइंट है कि अगर अब हम आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम के सीबीटी 1 को हम कंपेयर करते हैं दूसरे एग्जाम लाइक एसएससी और बैंकिंग एग्जाम से, तो आप देखेंगे कि उन एग्जाम्स में 100 क्वेश्चन 60 मिनट में करने होते हैं, जबकि यहाँ पर आपको 100 क्वेश्चन आपको 90 मिनट में करने हैं। इसका मतलब आपको 30 मिनट ज़्यादा दिए गए हैं। और एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको कि उन एग्जाम के जो क्वेश्चन का जो लेवल होता है वो बहुत हाई होता है एज कम्पेयर टू आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 1। तो आपके पास में क्वेश्चन ईजी रहेंगे, प्लस आपके पास में टाइम आपके पास ज़्यादा रहेगा अगर हम कंपेयर करते हैं उन एग्जाम से। तो आप इस बात को जरूर ध्यान रखिए। दोस्तों तीसरा पॉइंट है एग्जाम पैटर्न, कि जो भी लोग आरआरबी एनटीपीसी के 7th फेज का एग्जाम देने वाले हैं उनके पास में पहले फेज से छठे फेज तक का ऑलरेडी एग्जाम पैटर्न उनके पास आ चुका है और वो उस टाइप के पेपर्स के क्वेश्चन देख चुके हैं। और ये मैं आपको बता दूं कि 7th फेज में भी कुछ ज़्यादा चेंज होने वाला नहीं है, वैसा ही पैटर्न आने वाला है। बस कुछ चीज़ें चेंज होने वाली है लाइक करंट अफेयर। तो करंट अफेयर आपको कितना पढ़ना है ये मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊँगा। दोस्तों आपके लिए फोर्थ पॉइंट है कि आपको नई कोई भी चीज़ नहीं पढ़नी है, क्योंकि अगर आप नई चीज़ पढ़ेंगे और आप वो 4-5 दिन में कंप्लीट नहीं कर पाएंगे तो एग्जाम में वो आप उसका अच्छे से यूटिलाइजेशन नहीं कर पाएंगे। तो इससे बेटर है कि आपने जो भी पढ़ा हुआ है आप उसका अच्छे से रिवीजन करें, 2 बार 3 बार 4 बार रिवीजन करें आप अच्छे से, और उन्हीं चीज़ों को और भी पक्का करें ताकि एग्जाम में जैसे ही सामने क्वेश्चन आए तो आप कन्फ्यूजन नहीं हो कि 4 ऑप्शन में से कौन सा आंसर होने वाला है। आपके पास में डायरेक्ट आंसर आना चाहिए। तो इसलिए मेरा सजेशन है कि आप बहुत अच्छे से रिवाइज करें जो भी आप पढ़ चुके हैं, नई चीज़ों के चक्कर में आप नहीं जाएं कि आप सपोज कीजिए आप जनरल अवेयरनेस का कोई नया टॉपिक पढ़ने लग गए। देखिए वो ज़्यादा फायदेमंद आपके लिए साबित नहीं होगा। दोस्तों हमारा 5वां पॉइंट है मॉक टेस्ट, कि एग्जाम से पहले मॉक टेस्ट दिया जाए नहीं दिया जाए। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं तो आप डेली का एक मॉक टेस्ट दीजिए, एक से ज़्यादा पर आप मत जाइए, क्योंकि एक से ज़्यादा मॉक टेस्ट देंगे तो आप रिवाइज नहीं कर पाएंगे। तो अभी आप डेली का एक मॉक टेस्ट दे सकते हैं, उसका एनालिसिस कर लीजिए आधे घंटे या 1 घंटे में, और उसके अलावा बचा हुआ जो भी टाइम है आप रिवीजन में दीजिए, क्योंकि रिवीजन ही आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा। दोस्तों हमारा छठा पॉइंट है कि जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एनटीपीसी सीबीटी 1 में 30 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के आते हैं, 30 क्वेश्चन रीजनिंग के आते हैं और 40 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के आते हैं। उन 40 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस में कुछ क्वेश्चन जनरल नॉलेज के आते हैं, कुछ क्वेश्चन जनरल साइंस के आते हैं और कुछ क्वेश्चन करंट अफेयर के आते हैं। तो अगर आप मैथ्स और रीजनिंग बहुत अच्छा कर रहे हैं तो इसका मतलब आप ये मत सोचिए कि आप और लोगों से ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि मैथ्स और रीजनिंग एक ऐसा पोर्शन होता है उसमें सारे लोग अच्छे से करते हैं क्वेश्चंस और वही उनको लीड दिलाता है। लेकिन अगर हम बात करें कि आप और लोगों से आगे कैसे जाएंगे, तो उसके लिए आपको करना है जनरल अवेयरनेस वाले सेक्शन में आपको ज़्यादा क्वेश्चंस करने हैं। और जनरल अवेयरनेस वाले सेक्शन में वो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। मान लीजिए अगर कोई साइंस बैकग्राउंड वाला स्टूडेंट है तो हो सकता है जनरल साइंस अच्छा करे, और जो दूसरा स्टूडेंट है मान लीजिए कोई आर्ट्स बैकग्राउंड से है तो वो जनरल नॉलेज अच्छा करे, करंट अफेयर अच्छा करे। लेकिन अगर आपको लीड लेना है तो आपको सारे सेक्शंस का अच्छे से पढ़ना है। जनरल नॉलेज आपको अच्छे से पढ़ना है, जनरल साइंस आपको अच्छे से पढ़ना है और करंट अफेयर भी आपको अच्छे से पढ़ना है। तो अगर आप इन तीनों चीज़ों को अच्छे से पढ़ के जाएंगे, अच्छे से रिवाइज करके जाएंगे तो आप और लोगों से आगे निकल जाएंगे। इसलिए मैं आपको बता दूं, चाहे सीबीटी 1 हो या सीबीटी 2 हो, उसमें जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जो लोगों को सिलेक्शन की ओर ले जाता है, वो है जनरल अवेयरनेस वाला पोर्शन। तो आप इसकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। साथ ही साथ आप मैथ्स रीजनिंग के डेली के 20, 30 या 40 क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आप जनरल अवेयरनेस में आप अच्छे से कीजिए। दोस्तों अब मेरा 7वां पॉइंट है करंट अफेयर, जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो में बताया कि आपको बाद में बताता हूँ। तो करंट अफेयर के लिए आपको क्या पढ़ना है ये मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन ये बताऊंगा आपको करंट अफेयर कहाँ तक का पढ़ना है। तो करंट अफेयर को आप जून के एंड तक जरूर पढ़ के जाइए, क्योंकि पहले जब ऑफलाइन एग्जाम होता था तो 2 से 3 महीने पहले पेपर प्रिंट हो जाता था, लेकिन अभी क्या है कि ऑनलाइन एग्जाम है तो वो 1 महीने पहले तक का भी करंट अफेयर आता है। तो मेरी आपको ये सलाह है कि आप जून एंड तक का करंट अफेयर जरूर पढ़ के जाएं। हो सकता है एग्जाम में आए या नहीं आए, लेकिन आप अपना सेफ साइड लेकर जरूर चलें, बिल्कुल भी रिस्क मत लीजिए, क्योंकि एक एक क्वेश्चन से आपकी रैंक है लाखों में ऊपर नीचे हो जाती है। तो गाइज ये आप जरूर पढ़ के जाए जून के एंड तक का, मेरी आपको यही सजेशन है।
तो दोस्तों अब मैं 8वें पॉइंट में बात करूंगा कि आपको एग्जाम सेंटर पर किन बातों का ध्यान रखना है। तो मान लीजिए आप एग्जाम के लिए बैठते हैं, तो जब आप एग्जाम देना स्टार्ट करते हैं तो हो सकता है आपको पहला क्वेश्चन नहीं आए, दूसरा क्वेश्चन नहीं आए, तीसरा क्वेश्चन नहीं आए। तो देखिए होता है, ऑब्वियसली सबके साथ होता है या किसी के साथ नहीं भी होता है। तो इसके लिए इससे क्या होता है कि जो कैंडिडेट होता है वो टेंशन में आ जाता है कि मुझे कुछ भी क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, और वो एक किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को पकड़कर और उसका सॉल्व करने में अपना टाइम वेस्ट करता है। ठीक है, तो आपको ऐसा टाइम वेस्ट नहीं करना है, एक क्वेश्चन में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है कि आगे आपको और इजी क्वेश्चन मिल जाए और आगे आप काफ़ी सारे क्वेश्चन आप राइट कर सकें। तो इसलिए कभी भी आप एग्जाम सेंटर पर अगर जाते हैं और अगर आपका एग्जाम देते हैं और आपको कोई भी क्वेश्चन अगर टफ लग रहा है तो उससे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है उसमें, और आपको पहले आपको सभी इजी क्वेश्चन है वो सॉल्व कर लेना है। उसके बाद में अगर आपको टाइम मिलता है तब आपको वापस उसी क्वेश्चन पर आना है, तभी आपको उनको सॉल्व करना है। और वो क्वेश्चन बाद में सॉल्व हो भी जाते हैं, क्योंकि जब आप 100 क्वेश्चन में थे 70-80 क्वेश्चन आप कर चुके होते हैं, तब आपको कॉन्फिडेंस आ जाता है, तब आप वो क्वेश्चन भी आप इजीली कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह आप एग्ज़ाम देना स्टार्ट करते हैं, और एग्ज़ाम जब आप देते हैं तो आप स्टार्टिंग के 60 से 70 मिनट में आप तकरीबन 70 से 80 क्वेश्चंस कर लेते हैं और वो सही करते हैं। तब आप बचे हुए 20 से 30 मिनट में, और जो क्वेश्चन बचे हैं आपके 20 से 30, उनको आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, और उसमें से आप कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर भी पाएंगे। लेकिन जो क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं उनमें से हो सकता है कि आपको 2 ऑप्शन आपको मालूम है कि ये 2 ऑप्शन तो नहीं है। अब 2 ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन लगता है कि उसका आंसर हो सकता है, तो आप ये ऑप्शन एलिमिनेशन का मेथड लगा सकते हैं, लेकिन वो भी एक बैलेंस वे में। जब आप 70 to 75% क्वेश्चंस आप राइट कर चुके हैं उसके बाद में आप ऑप्शन एलिमिनेशन लगा सकते हैं, उससे पहले नहीं। ऐसा नहीं कि आपको 20 से 30 क्वेश्चन आपको पूरे पेपर में आते हैं, रिमेनिंग 70 क्वेश्चन में आप ऑप्शन एलिमिनेशन लगा रहे हैं, तो दोस्तों वो आपके लिए ज़्यादा नुकसानदायक हो जाएगा। तो आप इस बात का जरूर ध्यान रखिए, ऑप्शन एलिमिनेशन कीजिए, लेकिन वो एक बैलेंस वे में कीजिए, और जब आप 72 से 75% क्वेश्चन आप राइट कर चुके होते हैं तब कीजिए। और दोस्तों मेरा फाइनल पॉइंट ये है कि जब भी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं और आपको कुछ क्वेश्चन सपोज कीजिए आपको नहीं आ रहे हैं, या मान लीजिए कुछ क्वेश्चन आपको गलत हो गए हैं, तो आपको डिमोरलाइज नहीं होना है, आपको कॉन्फिडेंट रहना है, डिमोटिवेट नहीं होना है। क्योंकि अगर आप मान लीजिए आप खुद डिमोटिवेट हो गए तो आपके माइंड में नेगेटिव वाइब जाएंगी, और आप जो भी क्वेश्चन आप इजी क्वेश्चन है जिनको आप कर सकते हैं वो भी नहीं करेंगे, और वो भी आप करेंगे तो गलत कर पाएंगे। तो दोस्तों इसलिए आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है, कॉन्फिडेंट रहना है। तो इसलिए आप अपना पॉजिटिव एटीट्यूड बना के रखिए, क्योंकि मैं मेरे हर वीडियो में बताता हूँ कि पॉजिटिव एटीट्यूड सिलेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है। आप कितनी भी प्रिपरेशन कर ले, लेकिन अगर आपका पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं है कि मेरा एग्जाम में सिलेक्शन होगा, तो गाइज आपका सिलेक्शन भगवान भी नहीं करवा सकता है। तो इसलिए आपको पॉजिटिव एटीट्यूड जरूरी है, मेहनत भी जरूरी है, साथ में आपको पॉजिटिव एटीट्यूड भी जरूरी है। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने 10 पॉइंट्स पर बात की, आई होप आपके ये काम आएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।